So right now I am standing in Guwahati railway station and यहाँ से हम जा रहे हैं beautifully newly inaugurated Eastern railway station जो कि कनेक्ट करती है beautifully नॉर्थ ईस्ट स्टेट से और जिसका नाम है सायरंग रेलवे स्टेशन। अब जिसे सायरंग के बारे में नहीं पता है उन्हें मैं बता दूं कि सायरंग इज न्यूली इनॉग्रेटेड रेलवे स्टेशन इन मिजोरम एंड बिकॉज ऑफ दिस न्यूली इनॉग्रेटेड रेलवे स्टेशन इन मिजोरम इज नाउ कनेक्टेड टू इंडियन रेलवेज। सो इस वीडियो में आपको देखने को मिलेगा गुवाहाटी से सायरंग की ट्रेन जर्नी जो कि बहुत ही ब्यूटीफुल है और सीनिक भी है।